हेलो गाइस, मेरा नाम है प्रियांशु त्यागी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फालतू लोग। तो आज मैं किसी को रोस्ट नहीं करने वाला हूं। जैसे कि आप थंबनेल को देखकर आए होगे, माई न्यू सुपर बाइक फ्रॉम यूट्यूब मनी। तो हाँ, वो बिल्कुल सही है। मैंने यूट्यूब के पैसों से हायाबुसा ले लिया है, जिसमें से मैंने 75% रुपये यूट्यूब की तरफ से लिए और 25% अपनी पर्सनल रुपये डालने हैं तो उसमें। और भाई साहब, बाइक चलाने का मज़ा ही कुछ और है यार। हायाबुसा सच्ची में, मैं दूसरों को देखता था कि यार क्या बाइक अच्छी नहीं है बिल्कुल, पर यार बाइक चलाने का मज़ा ही कुछ और है। पहले गियर में इतनी तेज़ जाती है ना बाइक, यार तुम सोच नहीं सकते। बहुत ही मस्त बाइक है, ईमानदारी से भाई, सच्ची भगवान कसम। हाँ तो गाइस, ये बाइक ब्लैक कलर में है क्योंकि ब्लैक कलर मेरा फेवरेट है। तो बाइक बहुत ही अच्छी है। तो चलो देख के कुछ इसके सिनेमैटिक शॉट्स, फिर बात करते हैं। तो गैस, कैसी लगी मेरी हायाबुसा? ओबियसली अच्छी लगी होगी। और मैं आपको इसकी खासियत बता देता हूँ। ये पहले गियर में 300 की स्पीड पकड़ लेती है और इसमें टोटल 10 गियर हैं और इसकी टॉप स्पीड है 1012 किलोमीटर पर आवर। इसमें 6000 सीसी का इंजन लगा हुआ है। और जो इसका एग्जॉस्ट है ना, आपने इसकी साउंड तो सुनी होगी, अभी दिखाई थी। तो जो इसका एग्जॉस्ट है उसकी कीमत है 1,25,000 रुपये। माई गॉड गाइस, यार बस क्या बताऊँ। अगर आपको ऐसी बाइक चाहिए तो मैंने तो लिए 20 लाख में, आप मुझे 10 लाख रुपए दे सकते हो। मैं आपको ऐसी दो दिला दूँगा। आप मुझे बस 10 लाख दे देना। और जिसे चाहिए हो मुझे कमेंट में ज़रूर कर देना कमेंट। वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर कर देना और मेरी हायाबुसा के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए थी। सो गाइस, थैंक यू सो मच। बी हैप्पी, बाय एंड बी सेफ। थैंक यू सो मच।